5 ऐसे कुदरती अज्जा आपके किचन में मौजूद हैं जिनको मिलाकर आप एक ऐसी कुदरती एंटीबायोटिक ड्रिंक बना सकते हैं जो सर्दियों में आपको हर तरह के मसाइल और हर तरह की बीमारी से महफूज कर सकती है। नज़ला, जुकाम, बुखार, गले की खारिश और ज्यादा सर्दी महसूस होती है तो इस ड्रिंक को बनाइए। अदरक, लहसुन, लीमू, शहद और हल्दी, इनको किस पोर्शन में मिलाकर आप कैसे कुदरती एंटीबायोटिक ड्रिंक बना सकते हैं, ये जानने के लिए देखिए लॉन्ग वीडियो। मेरा नाम है डॉक्टर इमरान जफर और आप देख रहे हैं न्यूट्रिशन विद डॉक्टर इमरान।